बकरा भैया क्या बात है, बड़े सजे धजे हुए हो पाए। अरे बेवकूफ बंदर, मेरी बलि की तैयारी हो रही है, मेरी जान जाने वाली है और तुमको मजाक सूझ रहा है। पर ऐसा क्यों कर रहे हैं? किसी को अपनी मन्नत पूरी करनी है, इसीलिए भगवान को चढ़ावा दे रहे हैं। मतलब स्वार्थ अपना और नाम भगवान का। भगवान सिर्फ इंसानों के नहीं, हम पशु पक्षियों के भी पिता हैं। और क्या एक पिता अपने ही बच्चों की बलि से खुश हो सकता है दर? और किसी पशु को इतना दुख दर्द देकर इंसान को क्या लगता है कि क्या वो खुद सुखी रह पाएगा दर? बिल्कुल नहीं, उसका पूरा जीवन दुख में गुजरेगा। सही कहा। बहुत बकवास कर ली, चल अब तेरी बारी आ गई। बंदर भैया, मेरी बीवी बच्चों का ख्याल रखना। मैं बस इतना कहना चाहूंगा कि भगवान के नाम पर इन बेजुबान पशु पक्षियों को मारना बंद कर दो।